सर्दी के मौसम में आप मुझे पता है कि थोड़ा फ्लू है, लोग बीमार है, कॉफ एंड कोल्ड चल रहा है। आप जाके काम कर रहे हो, उसके बाद फ्रस्ट्रेट हो जा रहे हो, इतना टेंशन, भागम दौड़ की दुनिया में इतने काम कर रहे हो, इतने काम कर रहे हो, आप फ्रस्ट्रेट हो जा रहे हो। मैं बता रहा हूँ एक ऐसी दवा मैं आपको बताने जा रहा हूँ जिसको सुनते ही अगर आप पिए 10 मिनट के अंदर आपका फ्रस्ट्रेशन, आपकी सारी दिमाग का कचरा नहीं निकला है, मुझे बोलना आप, जो मैं खुद करता हूँ। एक ही दवा है जो आप रनिंग कर रहे हैं, रनिंग जाके करो, ग्राउंड में भागो, दबा के देखिए, आपका सारा फ्रस्ट्रेशन, आपकी सारी दिमाग का कॉफ एंड कोल्ड, सब कुछ सारे दिमाग की कचरा निकल जाएगा। बिलीव मी, तो रनिंग करना ना भूलिए।